खांसी को दूर करने के लिए 15 से 20 ग्राम गेहूं को 1 गिलास पानी में इतना उबालें जब पानी आधा रह जाए, फिर उसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालकर पीने से खांसी पूरी तरह से दूर हो जाती है। और हमारा आपसे एक निवेदन है कि आप अपने रसोई घर के सभी कामों के लिए बर्तन मिट्टी या पीतल के इस्तेमाल करें। और सेंधा नमक भी आप बाहर से ढेले वाला नमक लेकर आइए और घर में ही कूट पीस कर उसका पाउडर बना लें, क्योंकि पैकेटों वाली चीजों पर हम ज्यादा भरोसा नहीं कर सकते। धन्यवाद।